एवरीवन, अगर आपको सबसे बेस्ट और कम टाइम में कुछ चाहिए तो ये सबसे बेस्ट है और बहुत टेस्टी भी होता है। बस 2 आलू लेना है, उसे पानी में भिगो दें क्योंकि आलू बाहर रखने से काला हो जाता है ना, तो इसलिए फिर उसे ग्रेट कर लें। और फिर थोड़ा सा, कुछ ज़्यादा इंग्रेडिएंट नहीं है, ज़्यादा तेल भी नहीं लगेगा। और बस थोड़ा सा तेल में हम लोग जैसे कड़ी पत्ता, लाल मिर्च, ज़ीरा, साबुदाना मैंने लिया था, आप स्किप भी कर सकते हैं। और बस और कुछ भी नहीं पड़ता इसमें, थोड़ा नमक अपने हिसाब से डाल दें और फिर इसमें थोड़ा सौटे करके फिर पानी डाल दें। जरा बॉयल हो जाएगा तो उसमें फिर आलू डाल के फिर आप सूजी डाल देंगे। फिर अच्छे से, जब सूजी अच्छे से हो जाए ना, बिल्कुल सूजी पानी सोख लेगा, तो फिर आप उस पर एक अच्छा सा सेब देकर आप उसे थोड़ा तेल डालकर आप उसे फ्राई कर लें। ऑरेंज